الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، باکمال لوگ پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان یعقوب جاوید کمیانہ. کیا پروگرام کا نام رکھا مالک کائنات نے اتنا وقار دے دیا، اور آج جس شخصیت کے ساتھ ہم موجود ہیں، کمال باکمال شخصیت، ان پہ تو یہ صادق آتی ہے بات، جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ. ہمارے ساتھ پاکستان ایئر فورس کی کریم ایلیٹ، بہت خوبصورت فلائنگ میں آئے، پائلٹ بنے، اڑانے بھریں، جھپٹے پلٹے اور ترقی کی تمام منازل طے کرتے کرتے پاکستان ایئر فورس کے بہت ایلیٹ ایئر وائس مارشل بنے، سول ایویشن اتھارٹی کے ڈپٹی ڈی جی بنے، اور جہاں سے بچے بن کے شاہین نکلتے ہیں، پی ایف اسکول سرگودا کے استاد محترم پرنسپل بنے. آئیے ہم آپ کی ملاقات کرواتے ہیں دنیا کی معروف ایئر فورس، ہمارے لیے پرائڈ، دنیا کے لیے خوف، دنیا کے لیے ولولہ، پڑوسی ملک کی جعلی بڑکوں کے اوپر ایک عقابی نظریں رکھنے والی ایئر فورس کے ایئر وائس مارشل جناب ساجد حبیب صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں. آئیے ان کا استقبال کرتے ہیں. جناب ساجد حبیب صاحب، السلام علیکم سر. وعلیکم السلام، کیسے ہیں سر؟ آپ خیریت سے؟ آپ کیسے ہیں ابو بھائی؟ پلیئر ٹو بی ہیئر ود یو سر. مائی پلیئر ٹو. کیسے ہیں آپ سر؟ یہ بتا دیں ہمیں، ہمیں نہیں 19 کروڑ عوام اور گوانڈی ملکوں کو بتا دیں کہ آپ نے یہ جو انتخاب کیا دنیا کی معروف ایئر فورس کا، اس 19 کروڑ عوام کا جو محافظ ایئر فورسز ہیں، اس میں سرخاب کے پر والی پاکستان ایئر فورس، اس کا انتخاب ایمبیشن یا ایک باوقار روزگار؟ ذرا بتائیے ہمارے ناظرین کو، اور ذرا لاؤڈ میسج جائے تاکہ اور بچے آئیں اور یہ پھلے پھولے بول اور اس کی طرف کوئی میری آنکھ نہ اٹھا کے دیکھے. جی میں بالکل آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کس لیے میں نے ایئر فورس جوائن کی. اور بڑا عام سا ایک کلیشے، ایک عام جو بات کہتی ہے، جی بچپن سے شوق تھا. ایک پہلا سوال پوچھا جاتا ہے کی بنو گے، تو یس بچپن سے شوق تھا، لیکن شوق کی وجہ کیا بنا؟ وہ 1965 کی جنگ، چھوٹا سا ایک بچہ جو تیسری جماعت میں پڑھتا تھا، ہوائی جہازوں کی آوازیں، گھن گرج، اور پھر پاک فضائیہ کے کارنامے، وہ پڑھ کے، وہ کلا بازیاں، وہ دیکھ کے، وہ ستارہ بن جانا. تو اس وقت ہمارا جو میرا جو ہوم ٹاؤن تھا ساہیوال، فری ٹاؤن ساہیوال، مونٹگومری کہلاتا تھا اس وقت، تو وہ جو چیزیں تھیں، وہ جو پاک فضائیہ کے کارنامے روز اخباروں میں پڑھنے، بلکہ ساہیوال کے اوپر بھی کچھ اٹیک ہوئے اور مار گرائے اور مار گرائے مار گرائے بھاگنے نہیں دیا. یاد ہو کہ اس وقت بھی ایک انڈین ایئر فورس کے کیمبرا کو جو وہاں گرایا تھا، حویلی میں گرایا، اس کا وہ ماڈل رکھا ہوا ہے، اس کی ٹیل اس کے وہاں پہ رکھی ہوئی. کمال خوبصورت ایئر وائس مارشل صاحب سے جب ہم نے پوچھا کہ آپ کی ایمبیشن تھی، تو انہوں نے لنک جو کیا وہ یادگار ایک جنگ 65 جس پہ ہماری ایئر فورس نے پڑوسی ملک دشمن کا پھرکس نکال دیا. ایئر وائس مارشل صاحب ذرا بتائیے، پھر آپ کے رونگٹے کھڑے ہونے شروع ہوئے، جذبات ابھرے اور آپ بالکل ایسے ہوا. پھر پاک فضائیہ کے پائلٹوں کے کارنامے سن کے میرے ذہن میں یہ چیز بیٹھ گئی کہ پائلٹ بننا ہے، فائٹر پائلٹ بننا ہے اور پاکستان ایئر فورس میں جانا ہے. تو اس کو آپ جو آپ نے پوچھا ایمبیشن تھی یا روزگار تھا، خدا گواہ ہے کہ روزگار کا تو کوئی خیال تک نہیں آیا تھا اس کا، تو قرآن میں ہے کہ وہ تو میں نے دینا ہے، وہ تو دینا ہے، تو رزق اللہ نے دینا. تو میں صرف ایک لفظ ہے کہ یہ میرا پیشن بن گیا، کریز بن گیا، کریز. اور میں کہتا ہوں کہ پھر یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ میرا جو پیشن تھا وہ میرا پروفیشن بن گیا. اللہ اکبر، اللہ کا احسان. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اچھا ایوین صاحب، جناب ساجد صاحب، آپ آ گئے، بڑی محنت کی، بڑا رگڑا لگتا ہے،
रंग लाती है हिना पत्थर पे पिस जाने के बाद, और पायलट बनता है पाकिस्तान एयरफोर्स का, पायलट बनता है रगड़े खाने के बाद, कमाल बने और आप एवीएम बने। जरा थोड़ा सा कौम को बताइए, नौजवान नस्ल को बताइए कि आना कितना मुश्किल है, और फिर इसमें रह के एक मंझा हुआ एक खूबसूरत फाइटर पायलट बनना क्या मराहल है, कैसे गुजरता है? देखिए, आपने शुरू में हजरत इकबाल का जो शेर पढ़ा है, वो पलटना झपटना झपट कर पलटना, तो ये तो उस परिंदे शाहीन के बारे में है जिसको अल्लाह ने बनाया ही पलटने झपटने उड़ने के लिए, फाल्कन। तो इंसान को तो बुनियादी तौर पर जमीन पे चलने के लिए बनाया। तो मैं समझता हूँ कि एक इंसान का पायलट बनना, वो भी फाइटर पायलट बनना, शाहीन से कहीं बढ़ के है, और पाकिस्तान एयरफोर्स का पायलट बनना, एयरफोर्स सोने पे सुहागा है पायलट का, बिल्कुल पाकिस्तान एयरफोर्स का पायलट बनना। तो मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि चूंकि मेरा पैशन बन गया था, और मुझे भी याद है कि वालिद, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, वालिद वालदा आमीन आमीन, ये जिक्र करते होते थे, और कि भाई ये लड़का हर वक्त कहता रहता है पायलट बनना है, पायलट बनना है, तो इसका क्या करें। तो मेरे खालू थे जो एयरफोर्स में उस जमाने में होते थे, और वो एक दफा आए हुए थे, और हम, मुझे याद है कि हम अपने वही जहाँ पे नाज़रीन, मुझे ये कहते हुए फख्र महसूस हो रहा है, मियां साजिद हबीब साहब के वालिद मोहतरम जनाब मियां हबीब कमियाना साहब, अ ग्रेट मैन, अ वेरी क्लोज फ्रेंड एंड ब्रदर ऑफ माई लेट फादर शेरवंत कुमारा साहब, दोनों बड़े नाम थे। मैं तो इतना बड़ा नाम पैदा ना कर सका, लेकिन साजिद हबीब साहब ने पाकिस्तान एयरफोर्स में वो झंडे गाड़े। मेरी खुशनसीबी है कि मैं आज बहुत बड़े जो ताज रखने वाली एयरफोर्स है उनके एक एयर वाइस मार्शल साहब के घर मौजूद हैं। उनके साथ गुफ्तगू सुनिए, महजूज हो जाइए, अपनी औलाद को, अपनी औलाद को इस लाइन पर डालिए कि वो इस मुल्क की सरहदों के मुहाफिज बन जाए। जी सर, बहुत शुक्रिया आपके अल्फाज का, लेकिन माशाल्लाह आपने भी अपने प्रोफेशन में बहुत कमाल, ये उसका करम है, बहुत अल्लाह ताला का करम है। तो मैं ये समझता हूँ कि वो जो मेरा, मुझे अभी भी जो बता रहा था कि लोग बैठे हुए हम खेल रहे थे, एंड आई रिवेबरली रिमेम्बर अब्बा जी पंजाबी में, और यार मुंडा हर वेले पायलट पायलट के अंदर रहना नकी करिए। तो माए खालू से कि वो स्कूल है, एक कॉलेज है सरगोधा में, पी ए एफ कॉलेज सरगोधा, वो स्टूडेंट रहा 7 साल, और फिर अल्लाह ताला ने मुझ पर इतना एहसान किया कि मुझे उसी इंस्टीट्यूशन का हेड बना दिया, प्रिंसिपल, उसको सर्व करने की अल्लाह ताला ने मुझे एक सादत नसीब की, मैं उसको सादत समझता। कांग्रेचुलेशन टू दिस नेशन। तो मैं तो अच्छा, वो मियां साहब कहते थे कि मुंडा हर वक्त के अंदर मैं पायलट बनना है, तो वो रास्ता मेरे खालू ने, वो जुनून था, जुनून था। और उनको देखे मेरे, हमारे वालिदैन अपने जिमीदार खानदानों के पहले पढ़े लिखे, और वो सेल्फ बिल्ड लोग थे, सेल्फ मेड थे। 8-8 मील अब्बा बताते हैं कि पैदल चल के स्कूल जाता था, कौमें इस तरह बनती हैं जी। और उसके बाद जब उन्होंने साहिबाल मंटगोमरी गवर्नमेंट कॉलेज में दाखिला लिया, तो ओकाड़ा से वहां साइकिल पे 40 किलोमीटर साइकिल पे आते जाते थे। तो उन लोगों ने, मैं कमाल है, सलूट है शेर मोहम्मद साहब को और मेरे अब्बा के, लोगों ने ग्रेट पेरेंट्स कहां से निकल के अपनी पूरी आगे जनरेशन के रास्ते बदल दिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तो अब्बा जी ने फिर मुझे कहा, चल भाई बढ़िया तैयारी कर, तैयारी कराई। उन्होंने कब एड देखा, कब लाहौर से यही एबट रोड लाहौर पे, उस वक्त पीएफ कंस्ट्रक्शन सेंटर होता था, यहाँ पे आए और यहाँ पे रिटन टेस्ट दिया, वो पास किया, इंटरव्यू की कॉल आ गई, और मैं आई फील ब्लेस्ड के उस वक्त मशरकी पाकिस्तान, मगरबी पाकिस्तान के हज़ारों बच्चे इस कॉलेज के लिए अप्लाई करते थे, और उसमें से 75 या 80 बच्चे सिलेक्ट होते थे। क्रीम उस वक्त तमाम नेट से गुजर के, छन्नियों से गुजर के, कोई रोजगार का सोच के नहीं आता था, नो कोई एहसास। देख, आठवीं के बच्चे को क्या होगा, क्या आजकल तो आठवीं का बच्चा जानता समझता है कि उसने क्या बनना है, नेट का दौर है आजकल, तो साइंस का दौर है, पता है कि आईटी में जाना है कि किसमें जाना है, लेकिन हमें तो बस पायलट बनना है, फाइटर पायलट बनना। इट वाज अ ग्रेट विजन, एंड इट वाज ऑल, साजिद साहब, इट वाज, आई एम 100% श्योर, इट वाज ऑल ड्यू टू द
वीएन ऑफ आवर पेरेंट्स. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली, इसमें कोई शक नहीं है कि महदूद वसाइल, मैं फाइनेंशियल वसाइल की बात नहीं कर रहा, अल्लाह का शुक्र है फिर भी करम था, हम अच्छे खाते पीते घरानों में से थे, उसका करम था. वसाइल में कहता हूँ कि आप देखें ना, आजकल तो एडवर्टाइजमेंट का जमाना है, कुछ भी नहीं, मीडिया है, इंटरनेट है, आपने गाड़ी भी बेचनी हो तो आप कॉलेज पे डाल दें, फलां पे डाल दें. उस वक्त तो एक अखबार आता था मशरक, वो लाहौर से जब अखबार चलता था वो रात को शाम को 5 बजे छपता था, सुबह वो साहिवाल पहुंचता था, तो उससे पता चलता था कि कोई इश्तेहार है. और वो भी साजिद हबीब साहब, इस कौम को बताइए जो बड़े सोने के चमचे लेके अब बच्चे पैदा हो रहे हैं, कि वो अखबार भी किसी नाई के खोखे पे पड़ी जाती थी या किसी चौरस्ते पे पड़ी जाती थी. तो ये मैं समझता हूँ कि एक वालिद साहब ने जो कुछ चीजें बड़ी अच्छी की, जो मीडिया उस वक्त अवेलेबल था वो अखबार था. जी जी. और अखबार घर में लाजमी आता था, एक अखबार, और पढ़ना भी लाजमी, हमें आदत डाली गई ना सिर्फ घर पे बल्कि उस वक्त ये कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल्स नहीं खोले थे. जी जी. और वहां पे भी हमारे एक पीरियड में रोजाना उस दिन के अखबार की सुर्खियां पढ़ी जाती थी. लाइब्रेरी, स्कूल में लाइब्रेरी होती थी और वो अखबार रखे जाते थे. तो आप देखे ना, इतने महदूद वसाइल के बावजूद हम में वो शौक पैदा हुआ और अवेयरनेस थी. मैं आजकल जब मैं अभी बतौर प्रिंसिपल पीएफ कॉलेज के बच्चों के इंटरव्यू करने जाता था, तो मैं जनरल नॉलेज की, करंट अफेयर्स की बात पूछता था, तो नो, मैं कहता बेटा इतने चैनल्स हैं, इतने न्यूज़, अब तो एक पुश बटन पे दुनिया पड़ी हुई है, ऊपर न्यूज़ आ रही है, एंड स्टिल यू डोंट नो कि क्या हो रहा है. तो बहरहाल वालिदैन ने रास्ता दिखाया. साजिद हबीब साहब, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू चल रही है, मुझे ऐसे लगता है कि मैं आपके साथ वाली सीट पे बैठा F-16 उड़ा रहा हूँ. अल्लाह आपकी ज़िंदगी दराज करे और हमारे आने वाली नस्ल जो है इस तरह दुश्मन के ऊपर झपटती रहे. हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी, हम इसके बाद वक्फे के बाद आपसे फिर पूछेंगे कि फिर आप इंस्पायर किससे हुए. हमारे यहाँ में हमारी खूबसूरत गुफ्तगू पाकिस्तान एयरफोर्स के एलीट, बहुत बड़े फाल्कन आइस के मालिक, एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड साजिद हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं. सिलसिला कलाम जारी रहेगा. हम हस्बे माबूल ये नहीं कहेंगे कि कहीं मत जाइएगा, हम आपसे कहेंगे हैव ए कप ऑफ टी, हम यू लौटे. से है सितारों पे जो डालते हैं कमन. हमारे साथ पाकिस्तान एयरफोर्स, तमाम दुनिया में अपना लोहा मनवाने वाली एलीट एयरफोर्स के खूबरू एंथुजियास्टिक एयर वाइस मार्शल जनाब साजिद हबीब साहब मौजूद हैं. गुफ्तगू सिलसिला कलाम हम वहीं से जोड़ते हैं. जनाब साजिद साहब जी, 65, आप नन्हे से, एक बलूंगड़े से, छुलबले से, छुरेरे से, और आप उस वक़्त की घनगरज, रात को खौफ में जहाज का आना, हमारे जवानों ने उसको फड़का देना, आप इंस्पायर हुए. फिर जो राज करते थे, जब आप आए और एयरफोर्स आपने ज्वाइन कर ली, फिर किन शख्सियात से आपने उनको फॉलो करना शुरू किया और इंस्पायर हुए और बड़ा मकाम पैदा किए, ज़रा पाकिस्तानी आवाम, नौजवान नस्ल को बताइए कि जो हमारे बड़े थे, जिनका नाम दुनिया की दरो दीवार पे लिखा हुआ है, कोई नूर खान बना, कोई असर खान बना, कोई एमएम आलम बना, और आपने उनको फॉलो किया, इंस्पायर हुए. जी बिल्कुल, जहाँ मैंने कहा था कि मैं 1965 में एक, वो आपने कहा बलूंगड़े से, और बच्चे के तौर पे इंस्पायर हुआ पाक फ़िज़ाइया की कारकर्दगी से, और उसमें जो जिस शख्सियत से मैं उसी वक्त, क्योंकि खबरें तो आ गई थी अखबार में, वो थे MM आलम. Hey, great man. उस वक्त के कोऑर्डिनेटर मोहम्मद महमूद आलम
वो इधर बैठ गए और के एमएम आलम बन, अब उसमें मैंने कहा था फाइटर पायलट बनना था, एमएम आलम बनना, जो सारी उम्र पाकिस्तानी रहे, बंगाली ना बन सके, बंगाली खून था लेकिन गद्दारों में शामिल ना हुए, पक्के पाकिस्तानी, पक्के मुसलमान। तो मेरी जो बचपन से एक शख्सियत जो मेरी इंस्पिरेशन बनी वो एमएम आलम थे। जब मैं एयरफोर्स में आया, फिर मैंने एयरफोर्स को समझना, एयरफोर्स के कारनामे पढ़े, तो यस और बहुत से नाम थे, मैं कहूँगा उसमें सरफराज रफीकी शहीद, यस लीडरशिप की जो कि एक वॉर में लीडरशिप की अजीम मिसाल, एक टेक्टिकल लेवल के ऊपर हम बात कर रहे हैं, असगर खान साहब पाक फिजाइया के आर्किटेक्ट, अगरचे मैं समझता हूँ कि एक बैसियत एक एक क्रिटिक के अगर मैं देखूँ तो हमारे जो शुरू के जो ब्रिटिश ऑफिसर्स हमारे जो फाउंडर थे, जो फाउंडर रहे, उन्होंने भी काम किया, एशरले है, कैनन थे। अच्छा साजिद साहब, इसमें थोड़ा सा मैं एक चीज़ और शेयर कर दूँ, उसको उसको ज़रा एलेबोरेट कर दीजिएगा। मेरी बात चल रही थी पोलिश एम्बेसडर साहब से, द ग्रेट मैन, तो उनका मैंने इंटरव्यू करना था। जब मैंने उनको फॉर्मेट भेजा और क्वेश्चनर भेजे, तो उन्होंने एक कमाल हिस्टोरिकल बात मुझे ऐड की कि कैमरा साहब ये हिस्ट्री भी बता दीजिए कि जब पाकिस्तान बना तो आपके पायलट्स को ट्रेन करने वाली पोलिश एयरफोर्स के दोस्त थे। यस बिल्कुल सही, द ग्रेट हिस्ट्री, बिल्कुल जनाब ये सुन लीजिए, पोलिश एम्बेसडर, आई एम ग्रेटफुल टू ऑनरेबल पोलिश एम्बेसडर हु एडिड दिस ग्रेट इंफॉर्मेशन टू मी एंड वी आर गोइंग टू शेयर इट थ्रू ऑनरेबल एयर वाइस मार्शल जनाब साजिद हबीब साहब। जी साजिद साहब जी, एग्जैक्टली देखिए, जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान एयरफोर्स बड़ी महदूद थी, बिल्कुल सही, और हमारे पास कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं, अल्लाह के अल्लाह की जात और ईमान के जज्बे के अलावा कुछ भी नहीं था। एयरफोर्स में जो आप सब कुछ जब आप कर लेते हैं, जहाज भी है, तैयार भी है, पेट्रोल भी है, फ्यूल है, एमोनेशन है, एक अगर पायलट नहीं है तो वो सब कुछ, और टेक्निक नहीं है, और टेक्निक नहीं है, स्किल नहीं है। तो ये शुरू में 47-48 जब इतनी शॉर्टेज थी, तो लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन ने अखबारों में इश्तेहार दिया कि हमें पायलट चाहिए। अब जंग अजीम दो साल पहले ख़त्म हुई जी, और हज़ारों पायलट थे जो कि जॉबलेस हो गए थे, जंग ख़त्म हो गई जी, जंग ख़त्म हो गई। तो उस वक्त ये कोई 35-36 के करीब पोलिश ऑफिसर्स ने, जिनमें फ्लायर्स भी थे और बहुत से ऐसे थे जिन्होंने इंजीनियरिंग भी की हुई थी और फ्लायर भी थे, तो उन लोगों ने अप्लाई किया, और मैं कहता हूँ उनकी बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन है, उनमें से कुछ तो हैं जिन्होंने पाकिस्तानी शहरियत ले ली। तो हमारे शुरू के जो 40s में, 47-48 में जो हमारे पायलट ज़ेरे तरबियत थे रसालपुर में, उनके ये इंस्ट्रक्टर्स थे, उस्ताद थे, उन्होंने बनाई फाउंडर। 65 वॉर में जो पाकिस्तान एयरफोर्स के इंजीनियरिंग के हेड थे, पोलिश ऑफिसर थे, और मैं कहता हूँ कि बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है, हैट्स ऑफ टू देम, हैट्स ऑफ टू एक्सीलेंसी, हैट्स ऑफ, दिस वाज अ वंडरफुल हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन टू अस एंड authenticated by Honorable Air Vice Marshal जनाब साजिद हबीब साहब। जी सर, a great contribution by the Polish officers। और उसके बाद coming back to inspiration, जी जी। उसमें मैं leadership की तरफ आता हूँ, तो असगर खान साहब ने जिस तरह से training पाकिस्तान एयरफोर्स की वो कमाल, और सिर्फ उसने सिर्फ पाकिस्तान एयरफोर्स के flyers की training नहीं की, उन्होंने जो आने वाली leadership थी उसकी भी training की, जिसकी वजह से देखें जब जंग से बेस बना दी, बेस स्ट्रक्चर, मेन स्ट्रक्चर ऐसा बना दिया, और देखें कि जंग से, 65 की जंग से कुछ महीने, 2-3 महीने पहले कमांड चेंज हो जाती है, 2 महीने पहले जी जी, और नूर खान साहब आ जाते हैं, लेकिन क्या कमाल खूबसूरती से उन्होंने वो सिलसिला जारी रखा, और जंग में उन्होंने जिसको कहते हैं ना लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट, और हम कहते हैं कि एयरफोर्स में तो लीडिंग फ्रॉम द कॉकपिट, ही एक्चुअली लेड द वॉर फ्रॉम द कॉकपिट, और फिर नीचे कमाल करने वाले फ्लाइट लेफ्टिनेंट, फ्लाइंग ऑफिसर, स्क्वाड लीडर, एमएम आलम वाज अ स्क्वाड लीडर, रफीकी साहब वाज अ स्क्वाड लीडर, यूनस शहीद, मुनीर शहीद, इकबाल शहीद, और बहुत से हमारे पीटर क्रिस्टी, फिर हमारे गाजियों में सिसिल चौधरी, जिन्होंने मिडिल कोर्ट साहब, जो ये लोग सिर्फ पाकिस्तानी, यानी नीचे से हमारे जवान टैंकों से मार रहे थे, yes. और ऊपर से आप इनकी छतरोल कर रहे थे जहाजों से। और एक बहुत बड़ा नाम और मैं एक लेना चाहूंगा यहाँ, सर सर, सज्जाद हैदर साहब, सज्जाद हैदर, मैं कहता हूँ कि सज्जाद हैदर साहब जो 19 स्क्वाड्रन की कमांड कर रहे थे पिशावर से, जो उनकी कॉन्ट्रीब्यूशन है, उन्होंने पहले दिन ही जो उन्होंने पठानकोट की स्ट्राइक किया, जब अभी सरगोधा से फ्लाइंग नहीं हुई थी,
पिशावर से उन्होंने पठानकोट की स्ट्राइक करके वो नुकसान पहुंचाया कि आमतौर पे होता है कि आप जो क्लेम करते हैं दुश्मन कहता है इतने तो नहीं थे, ये वो एक स्ट्राइक थी जो जिसमें बाद में 20 साल बाद दुश्मन ने भी माना कि जो आपने कहा था क्लेम किया था एक्चुअल नुकसान उससे ज्यादा हुआ था। तो मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है। बल्कि एक चीज और आपसे मैं टाइम चाहूंगा बताने के लिए कि 6 सितंबर की सुबह को जब अचानक वागा सेक्टर पे हमला हुआ तो उस वक्त 19 स्क्वाड्रन के जहाज जो कहीं और पे कॉम्पैक्ट पेट्रोलिंग कर रहे थे उन्होंने आके इंडियन आर्मर का रास्ता रोका। नीचे अगर अजीज भट्टी जान दे रहे हैं वाह वाह वाह, तो ऊपर से ये 19 स्क्वाड्रन के यंग फ्लाइट लेफ्टिनेंट फ्लाइंग ऑफिसर जिन्होंने आके इंडिया के आर्मर का रास्ता रोका, कमर तोड़ दी और वो उनका वो जिमखाना में वो पीने का जो ख्वाब था, वो गिलास जैम वहीं टूट गए और वो जनरल चौधरी जो था उसका ख्वाब टूट गया और नरेंजन प्रसाद फिर वाघा बॉर्डर पे अपनी जीप छोड़ के भाग गया। दैट्स ट्रू। साजिद हबीब साहब ये बता दीजिए कि 65 71, आपने 65 यूथ से होते हुए सारा प्रोसेस करके 71 देखी, वेयर डू वी स्टैंड नाउ 2016, एक छोटा सा मुख्तसर सा ब्रीफ बताइए फिर हम आपको लेके चलेंगे। आप डिप्टी डीजी सीएए रहे जरा, चूंकि उस पर भी बात होनी है तो ये सिंपल बता दीजिए कि ताकि ये मैसेज जाए, वो सुषमा स्वराज जो है उड़ी उड़ी कहते फिर रही है और वो उसको ये पता चले कि मैं पंगा किना ना ले बैठी हूँ, तो जरा हम कहाँ खड़े हुए 2016 में हम कहाँ हैं? सुषमा स्वराज उड़ी उड़ी बड़ा खूब आपने कहा, उसको मुनव्वर सुल्ताना का पाकिस्तानी गाना सुना चाहिए जावा और हवा से तल्लुक पाकिस्तान एयरफोर्स का है आपने पूछा। तो मैं अगर क्रिटिकली एनालाइज करें तो देखिए 71 की जंग के जो असबाब थे, मुहर्रकात थे, जो इंटरनल डायनामिक्स थे, जो एक्सटर्नल और रीजनल डायनामिक्स थे, उनकी वजह से हमें अब ठीक है एक डिबैकल हुआ, ईस्ट पाकिस्तान का एक सेटअप हुआ, बट अल्हम्दुलिल्लाह अब 2016 है। हाँ, लेकिन मैं उसमें भी जिक्र करूँगा कि उस सारे हालात में 71 में एयरफोर्स पाक फिजाइया की परफॉर्मेंस अपने लिहाज से मेरी राय में शायद 71 से भी बेहतर थी, बिकॉज हालात नाम ऐसा है 65 से जी, इसलिए कि देखें अब हालात मुख्तलिफ हो गए थे, अब यहाँ पे और हजारों मील आप दूर जा रहे हैं, राशिद मिन्हाज के साथ एक बंगाली के वो इंसिडेंट और वो इंट्रीग हो गई, बंगाली भाई हमारे साथ थे उस वक्त, हमारी फोर्स में थे, लेकिन एक तरह से कट ऑफ हो गए, एक तरह से वो शॉर्टफॉल हो गई, एक तरह से हमारी खबरें बाहर जाने लग गई उसके बावजूद। और इसके लिए मैं आपको एक सिंपल सा रेफरेंस दूंगा, अगर किसी को शुबा है कि मैं शायद सिर्फ पाकिस्तान एयरफोर्स का होने की वजह से बात कर रहा हूँ, दुनिया का सबसे पहला पायलट जो कि सुपरसोनिक जमीन आवाज से ज्यादा रफ्तार से उड़ा अमेरिकन है, यूरी गगरी, अपना चक यीगर, चक यीगर की वेबसाइट पे चले जाइए, चक यीगर 71 वॉर में पाकिस्तान में था बतौर एयर एडवाइजर, उसका अकाउंट पढ़ लीजिए 71 की वॉर का। अच्छा, वो आपको बताएगा कि कितने मैंने रेकेज अपनी आंखों से देखे। उस वक्त भी पाकिस्तान एयरफोर्स की परफॉर्मेंस जो थी बहुत क्या कहते हैं, मैं शायद 65 के निस्बत से भी बेहतर थी अगेंस्ट इंडियन एयरफोर्स। और अब 2016 है, यस लाला जी सुन लो, अब सुषमा स्वराज से कहिए कि उड़ी उड़ी उधर न जा, इधर आने की कोशिश ना कर, ते कश्मीर च पंगा क्यों लिया। हमारे पास कश्मीरी ही काफी है। अच्छा, एवीएम साहब शॉर्ट बता दीजिए, सिविल एविएशन में जाके आपने माइलस्टोन क्या तरतीब दिए कि पैसेंजर्स फैसिलिटेशन के लिए आप क्या करके आ गए, खुर्शीद मिर्जा साहब ने जो किया उसको आपने आगे लीड किया और अब सिविल एविएशन के हालात क्यों पैसेंजर टेकिंग केयर क्यों नहीं है? देखिए सिविल एविएशन के बारे में मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड भी बता दूं कि आमतौर पर कोई जर्नलिस्ट या कोई कह देता है जी एयरफोर्स के लोग क्यों वहाँ बैठे हुए, देखिए एयरफोर्स के लोग वहाँ पे नहीं होते जहाँ पे एविएशन इंडस्ट्री इतनी डेवलप हो, लाइक जैसे आप अमरीका की बात कर रहे हैं, इंग्लैंड की बात करें, जहाँ पे सैकड़ों एयरलाइंस हैं, हज़ारों फ्लाइंग क्लब्स हैं, वहाँ पे एविएशन सब्जेक्ट के तौर पे पढ़ाई जाती है और उसके हज़ारों जॉब हैं। पाकिस्तान में सिविल एविएशन की बुनियाद एक जो ऑर्डिनेंस के तहत इसकी बुनियाद रखी और खुर्शीद अहमद मिर्जा साहब और पायनियर उसकी, लेकिन सिविल एविएशन के लिए बुनियादी रिक्वायरमेंट है कि आपका अगर किसी ने डेप्टी डीजी बनना है तो 15 साल का एविएशन का एक्सपीरियंस हो,
एविएशन फ्यूल सप्लाई करने का नहीं, बीच में ऐसे भी डीजी आए हैं, या हवाई चप्पल बनाने वालों का नहीं, ऐसे भी लोग आए हैं कि जिनका एविएशन, तो पाकिस्तान में एक सिर्फ पीएए थी और एक एयरफोर्स थी। अब पीएए को रेगुलेट करने के लिए पीएए का ही ऊपर डेप्टी डीजी या डीजी लगाना तो बनता नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो जाता है। तो इसलिए एयरफोर्स ने इस्टेब्लिश किया सिविल एविएशन को पाकिस्तान में, इसीलिए ट्रेडिशनली वहीं से डीजी या डेप्टी डीजी ज्यादातर आते रहे। मेरे लिए मैं समझता हूँ कि वो आपके शेर जो आपने पढ़ा था शुरू में उसके आगे कहीं है कि ये पूरब ये पश्चिम चकोरों की दुनिया, मेरा नीलू आसमां बेकराना, तो मेरे लिए तो ये एक नया होराइजन था, मुझे बड़ा लुत्फ आया। मेरे पास एक्सपीरियंस एयरफोर्स का था, मेरे पास एक्सपीरियंस शायद एक जॉइंट यूजर एयरफील्ड का था जहाँ पे सिविलियन ट्रैफिक भी होता था, दूसरा ट्रैफिक भी होता था। तो मैं समझता हूँ कि जब आपने किसी इंस्टीट्यूशन में जा, अपने रूटीन के इंस्टीट्यूशन में हट के जाना होता है, तो यू हैव टू एक्सेप्ट दैट यू आर गोइंग टू बी पार्ट ऑफ दैट टीम, आई एम नॉट गोइंग एट अ रूलर। मेरे जहन में ये चीज़ बड़ी वाजे थी, किसी ने कहा क्या करोगे, मैंने कहा मैं वर्दी उतार के जाऊँगा, सिविल एविएशन का हिस्सा बनूंगा और आई विल ट्राई टू मेक माई कॉन्ट्रीब्यूशन। और साजिद साहब, आपने हमारी इतलात के मुताबिक, हमारी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक, हमारे फीडबैक के मुताबिक, माशाल्लाह माशाल्लाह जिस तरह आपने एयरफोर्स में नाम कमाया, इसी तरह आपने सिविल एविएशन में अपनी जहां भी गए दास्तां छोड़ा है। साजिद हबीब साहब, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू चल रही है, वक्त की कमी आड़े आ जाती है, और मैं पहले भी कहता हूँ बेगम और प्रोड्यूसर का हुक्म मानना पड़ता है। ये प्रोग्राम हम जारी रखेंगे इंशाल्लाह सिविल एविएशन पे, और उसके बाद इंशाल्लाह अज़ीज़ हम आपके उस पीएफ स्कूल सरगोधा पे बात करेंगे जिसको आपने खून से सींचा है। इंशाल्लाह अज़ीज़ ये नशिस्तें जारी रहेंगी। आपके हम बेहद ममनून हैं कि आपने इतवार वाले दिन आपने और आपकी बेगम ने दोस्त टेलीविजन के लिए टाइम निकाला। नाज़रीन, इंतहाई खूबसूरत प्रोग्राम आपने 1965 की, एयर वाइस मार्शल साहब साजिद हबीब साहब ने 1965 का ऐसा नक्शा खींचा कि आज 2016 हमारा जी चाह रहा है और हमारे नौजवान बच्चों का जी चाह रहा होगा कि हम 65 की तरह फिर बॉर्डरों पे चले जाएं और अयूब खान साहब की एक आवाज़ पे तमाम कौम जो है छतों पे चढ़ गई थी। इस तरह के प्रोग्राम चलते रहेंगे, बाकमाल लोग, और प्रोग्राम का नाम बाकमाल लोग, इसमें अल्लाह पाक ने हमें जो इज़्ज़त बख्शी है, जो आप फीडबैक दे रहे हैं, हम बेहद ममनून हैं। और आप इस बात को एग्री करेंगे कि हमारे इस प्रोग्राम की अगर आप पज़ीराई कर रहे हैं तो हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम इस प्रोग्राम के साथ इंसाफ करें और बाकमाल लोगों को ही इसमें जहमत दें जो आपको बताएं कि 1947 में कौन हमारा दोस्त था। पॉलिश एम्बेसडर ने जो कहा, एवीएम साहब ने क्या खूबसूरत बात कही कि हमें जिन दोस्तों ने चलना सिखाया हम उनके बेहद ममनून हैं। और ऐसे ये भी उसकी करम नवाजी है, पाकिस्तान तो बन गया जिस तरह बना, वो सबके सामने उस पर गुफ्तगू होती रहती है। लिहाजा जिन दोस्तों ने हमारा साथ दिया वो सलामत रहें, हम उनके ममनून हैं। और साजिद हबीब साहब जैसे बहुत खूबसूरत शेर दिल पायलट एयरफोर्स के जवान, हमारी ज़मीनी फोर्सेस आगे बढ़ती रहेंगी, कौम का हौसला बुलंद होगा, पाकिस्तान एयरफोर्स तमाम फोर्सेस मिलके भारत का मुंह खट्टा कर देंगे। लाला जी पंगा ना लेना, बहुत बुरी होएगी तो अंडाल इंशाल्लाह अजीज। अगले प्रोग्राम तक अपने मेज़बान यकूब जावेद कमियाना और नहायत ही सोफिस्टिकेटेड पैनलिस्ट जनाब साजिद हबीब साहब को इजाज़त दीजिए, मेरे दोस्त अरविंद की टीम को भी इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे अगले प्रोग्राम तक। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, पाकिस्तान का ख्याल रखिएगा, और कश्मीर में बहने वाले खून का हम बहुत जल्द हिसाब चुकाएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।